हेलो दोस्तों, यह है सैमसंग फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन। इसे यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको इसमें कपड़े डालना है। ध्यान रखना है कि मशीन में हमेशा सूखे कपड़े ही डालना है। इसके बाद यहाँ कपड़ों के अकॉर्डिंग पाउडर या लिक्विड डालना है। फिर आपको मशीन का डोर लगा लेना है। रेगुलर मिक्स कपड़ों के लिए यहाँ से पावर ऑन करना है एंड यहाँ से स्टार्ट करना है। आगे की प्रोसेस मशीन खुद से सेट करेगी, मतलब टाइम लगाना, पानी लेना, कपड़ों को धोना, खंगालना और सुखाना, ये सब मशीन खुद से करेगी। मशीन स्टार्ट करने के बाद 2 मिनट तक ये ड्रम बिना पानी के घूमता है।